एक राजा था। उसने अपने राज्य में घोषणा कर रखी थी कि दूर दूर से जो सौदागर बाजार में माल बेचने आए, अगर उनका माल नहीं बिकेगा तो राजा उसे स्वयं खरीद लेगा। यह घोषणा सुनकर सौदागर प्रसन्न हो गए। जब भी किसी सौदागर का माल नहीं बिकता तो राजा के आदमी उसे उचित मूल्य देकर सारा सामान खरीद लेते थे। एक दिन एक लोहार लोहे की शनिदेव की मूर्ति बनाकर लाया, परंतु शनिदेव की मूर्ति का कोई भी खरीदार नहीं आया। शाम के समय राजा के कर्मचारी आए और वह मूर्ति को राजा के पास लेकर गए। राजा ने उस मूर्ति को आदर के साथ महल में रखवा लिया। शनिदेव के घर में आने से सभी देवी देवता राजा से नाराज हो गए। रात के अंधेरे में राजा ने एक तेजस्वी स्त्री को अपने घर से जाते देखा। राजा ने उससे पूछा, आप कौन हैं? तब वह बोली, मैं लक्ष्मी हूँ। तुम्हारे महलों में शनि का वास है, मैं यहाँ नहीं रह सकती। तब राजा ने उसे नहीं रोका। कुछ समय बाद राजा ने एक देव पुरुष को घर से जाते देखा और उससे पूछा, आप कौन हैं? तब वह देव पुरुष बोला, मैं वैभव हूँ, मैं सदा लक्ष्मी के साथ रहता हूँ। जब लक्ष्मी ही नहीं तो मैं यहाँ कैसे रह सकता हूँ? राजा ने उसे भी नहीं रोका, वह भी चला गया। इसी प्रकार धीरे धीरे धर्म, धैर्य, क्षमा आदि सभी गुण एक एक करके चले गए। राजा ने किसी को भी रुकने के लिए नहीं कहा। अंत में जब सत्य जाने लगा तब राजा के पूछने पर उसने कहा, जहाँ लक्ष्मी, वैभव, धर्म, धैर्य और क्षमा का वास नहीं तो मैं यहाँ क्या करूँगा? तब राजा सत्यदेव के पैरों में गिर पड़ा। महाराज, आप कैसे जा सकते हैं? आप ही के बल पर मैंने लक्ष्मी, वैभव, धैर्य, धर्म आदि सभी का तिरस्कार किया है। मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। राजा का इतना आग्रह देखकर सत्य वहां पर रुक गया। महल के बाहर सभी देवी देवता सत्य की राह देख रहे थे। उसे ना आता हुआ देखकर धर्म बोला, मैं सत्य के बिना नहीं रह सकता, मैं वापिस जा रहा हूँ। धर्म के पीछे पीछे क्षमा, वैभव, लक्ष्मी सभी लौट आए तथा राजा से कहने लगे, तुम्हारे सत्य प्रेम के कारण ही हमें यहाँ लौटना पड़ा है। तुम जैसा राजा दुखी नहीं रह सकता। सत्य प्रेम के कारण लक्ष्मी तथा शनि एक साथ रहने लगे। बोलो सत्य भगवान की जय। हे प्रभु, जैसे आपने राजा पर कृपा की वैसे ही सब पर करना। कहानी अधूरी हो तो पूरी करना, पूरी हो तो मान करना। बोलो शनि महाराज की जय। यदि आपको शनिवार की कहानी पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव लिखना ना भूलें। आप